अब देखो जो मेन आवाज है ना वो मैं भी दिखा दूं। देखो जो कि मैं गियर खोलने से पहले ही बोल चुका हूँ आपको, मेरे को काउंटर की आवाज लगी है। देखो सुनाता हूँ आपको, देखो ये देखो दिख गई ना। आई होप मोबाइल में आ गई होगी। ये देखो काउंटर के बेरिंग पूरे खत्म है। ये देखो पूरे बेरिंग खत्म है, इस वजह से आवाज कर रहे हैं भयंकर। तो दोस्तों जैसे कि आपने पहले भी इसकी आवाज सुनी है, और अब देखो हमने इसके बेरिंग चेंज कर दिए। देखो ये पुराने बेरिंग, अब बेरिंग चेंज करते देखो कितना फर्क पड़ गया। देखो बिल्कुल भी आवाज नहीं। तो ये सिर्फ एक छोटे से बेरिंग चेंज करने से देखो इतनी आवाज साइलेंट हो जाती है। तो ये देखो अगर आपके गियर में आवाज आ रही है घुंघाने की बहुत तेज, तो आप भी ये बेरिंगों को खुलवाकर जरूर चेक कराएं। तो ये देख लो बेरिंग चेंज करने के बाद बिल्कुल साइलेंट।